हेलो अस्सलाम वालेकुम। आई एम मोहम्मद फरहान फ्रॉम लांडी। जी, तो आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बर्ड्स वीडियो टू एवरी। जो आप मेरे पीछे पेड़ देख रहे हैं माशाल्लाह से, ये जो है ब्लू फिशरी है, मेल है। ये मेरे पास से जो है किस पेयर में से जो है ये निकला है वो भी मैं आपको बताऊंगा। और ये ग्रीन जो है फीमेल है, फिशर स्प्लिट ब्लू और स्प्लिट ऑफलाइन। तो ये भी जो है किस पेयर में से आया है। अब ये दोनों स्प्लिट है, अब ये दोनों को मैंने लगाया है मेल फीमेल। तो इंशाल्लाह ये 1 साल बाद जो है जोड़ा बॉन्ड हो जाएगा इंशाल्लाह। अगले नेक्स्ट विंटर में जो है ये ब्रीड करेगा, तो फिर मैं जो है आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। ये जो है बहुत अच्छा पेयर बना है। तो ये पेयर लग भी चुका है माशाल्लाह से। ये थोड़ा साइज़ वाइज अपना कंप्लीट करेगा। अच्छा, तो ये मेरे पास जो है कुछ जोड़े हैं असील के। असील जावा है, ब्लैक जावा, उसके साथ असील की मादी है। और ये 3 जोड़े हैं, इन्होंने बच्चे भी दिए हैं। बच्चे भी असील के ही हैं, काफ़ी अच्छे बच्चे हैं, स्ट्रॉन्ग है और हेल्दी भी है। तो अगर किसी को चाहिए हो तो मुझसे आगे के सबसे पहले आगे वाले जो है ये पेयर है। नर जो है इसका असील जावा है, और बीच में जो है बीच वाले खाने में जो है इसके बच्चे हैं। और ये वाइट वाला एक जोड़ा है, ये भी देसी जो है।